प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए पहला प्रश्न आपको कॉमेडी का पात्र कैसा लगता है और क्यों अच्छा लगता है क्योंकि देश प्रेम के कारण सब कुछ त्याग दिया बीजो प्रश्न अली ख्वाजा और वाजिद के बीच झगड़ा क्यों हुआ तो सोना मोहर को लेकर तीजो प्रश्न देवेंद्र ने भिखारी के लिए क्या किया तो भिखारी को अस्पताल ले जाकर इलाज करवाया वो प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए हम किसी के बारे में सोचना चाहिए हमें किसके बारे में सोचना चाहिए तो हमें जो कुछ मिला है उसके वजह हमने दूसरों के लिए क्या किया है और क्या दिया है ऐसा सोचे दूसरा प्रश्न तुम्हें विज्ञान का कौन सा आविष्कार सबसे अच्छा लगता है और क्यों हमें कंप्यूटर का आविष्कार अच्छा लगता है क्योंकि जानकारी मिले ज्ञान लेखन चित्र वगैरह तीसरा प्रश्न हमें कैसे रास्ते पर चलना चाहिए और क्यों हमें नीति और वलासीए रास्ते पर चलना चाहिए बीजा नंबर ब सो से बीजा नंबर ब कहावतों का अर्थ વાક્ય નોટે નીકળે બીજો પ્રશ્ન ઊંચી દુકાન ફિકા પકવાન તો અમને તો તમારી દુકાન થી પ્રસિદ્ધિ શું કરેન ઊંચી ઊંચી દુકાન ફિકા પકવાન प्रश्न अकल बड़ी या भेस तो कई रीतना ही ज्यादा वजन उठाकर अकल बड़ी या भैंस कहावत का सार्थक करते हो चौथो प्रश्न जैसी करनी वैसी करनी तो वाक्य कई रीतना बना चुके तुमने सोरी की है तो उसका परिणाम भी भुगतना पड़ेगा क्योंकि जैसी करनी ऐसी पढ़नी प्रश्न नंबर तीन दिए गए चित्र के आधार से आठ से दस वाक्य लिखिए तो तुम्हारे प्रश्न जो है तुम्हारे वाक्य लिखवाना से प्रश्न नंबर चार वाक्यों को सही क्रम में रखकर कहानी फिर से लिखिए तो सर्वप्रथम पहले मैं क्या सुना उसे एक दिन जंगल में एक शेर आराम से सो रहा था बीजो प्रश्न शेर को सोया हुआ देखकर सुहा उसके पास गया तीजो प्रश्न सुहा रोते रोते बोला कृपा करके मुझे छोड़ दो मैं तुम्हारी मदद करूंगा चौथो तो के एक दिन एक शिकारी जंगल में शिकार करने गया पांचवी जाल में शेर दहाड़ने लगा छठा प्रश्न शेर को सोहे और उसके साथियों साथी ने जाल से और शिकारी से और पांचवा प्रश्न परिचित का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए तो कुछ दिनों के बाद अली ख्वाजा मक्का की यात्रा से वापस आया तो थोड़ा दिवस पची એ લે પોઝયા મકનીયા ત્રય થી પાછો ફર્યો ઘરમાં apna સામાન رکھકર વ સીધા વાજીદ કે ઘર ગયા ઓર apni યાત્રા કે સારી બાતે નહતાઈ તો ઓ ઘર માં પોતાનો સામાન રાખીને સીધો વાજીદ ના ઘરે ગયો અને પોતાની યાત્રા ની બધી વાતો જણાવી ફિર સે તેલ કા ઘડો લેકર વ ઘર આયા તો પછી તેલ નો ઘડો લઈને ઘરે આવ્યો उसने घड़े का तेल निकाल कर देखा तो उसके पैरों तले जमीन ही खिसक गई तो पछ्या ज्यादातर ने घड़ा में से तेल काढ़ने जो तो देना पग नीचे से जमीन खिसक गई अथवा ये होश उड़ गया वह सिर पकड़ के बैठ गया क्योंकि घड़े में एक भी सोने सोने की मोहर नहीं थी ते माथू पकड़ेने देसी गयो कारण के घड़ा में एक पण सोना मोहर थी नहीं वह सोचने लगा अब क्या किया जाए ये विचार बना गयो कि अब ये क्या प्रश्न नंबर 6 के निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके उसका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए पहले प्रश्न मालिक तो मालकिन तो मालकिन ने मुझे इनाम दिया अथवा दूसरी रीति पर तुम्हें तुम्हारी रीति नकिने मुझे बर्तन बर्तन धोने का काम आपको ही करना। પછી બીજો પ્રશ્ન ઇન્દ્રની તો ઇન્દ્ર ઇન્દ્ર દેવો કે રાજા છે ત્રીજો પ્રશ્ન લેખક તો લેખિકા લેખિકા કહી દાવિતી છે. 7મો પ્રશ્ન परिच्छेद के आधार पर प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो प्रश्न लोग क्या करते हैं तो हमेशा रहते हैं और बैठे बैठे सपना देखते रहते हैं। दूसरा प्रश्न दुनिया का इतिहास किसकी कहानी से भरा है तो दुनिया का इस ता, इतिहास साहसी पुरुषों और स्त्रियों की कहानियों से भरा पड़ा, पड़ा है प्रश्न आलसी और कर्मवीर का भेद स्पष्ट कीजिए आलसी आदमी तो मन से आलसी मन से लड्डू ही खाता है मतलब जो कर्मवीर है वे सफलता प्राप्त कर लेते हैं आठवां प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों के उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाकर वाक्य से फिर से लिखिए तो हमें अपने परिवार के साथ कुंभ मेले में जाएंगे प्रश्न पत्र कौन से दिनांक को लिखा गया है तो नहीं, नहीं, संदेश सुनकर सुनाकर अल्प विराम जोड़ रखा है दिल के तार प्रश्न नंबर नौ निम्नलिखित मोहरों का अर्थ लेकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिए पैरों तले जमीन खिसक जाना तो आघात लगना वाक्य कई कितना बनाशु तो अली ने घड़े का तेल निकालकर देखा तो उसके पैरों तले से जमीन ही खिसक गई सिर पकड़कर बैठ दस जाना तो होता सोना अथवा नीरा सोना वाक्य इतना रीतना बना तो नरेश परीक्षा में अनुतीर्ण होने पर सिर पकड़कर बैठा एट्ले के असफल थे तीजो प्रश्न रोग जमाना तो अपना प्रभाव दिखाना शिक्षक ने पहले दिन छात्रों पर रोग जमाने का प्रयत्न किया प्रश्न नंबर 10 निम्नलिखित विषय पर চিঠি लिखिए तो पढ़ाई का महत्व बताते हुए अपने मित्र को চিঠি लिखिए तो চিঠি लिखवानी है तुम्हारे प्रश्न 11 निम्नलिखित विषयों पर निबंध लिखिए मोबाइल से लाभ और हानि मेरा यादगार प्रवास के लिए एक पे कोई पण एक हमने अब वीडियो पूरा था इसे